ओके, इमेजिन दिस, शाम का टाइम है, थोड़ी थोड़ी भूख लग रही है। डिनर का तो अभी टाइम नहीं हुआ पर कुछ खाने का भी मन कर रहा है। ऐसे में या तो यूजुअली लोग बाहर से ऑर्डर कर लेते हैं या फिर डाइट वाइट भूल भाल के घर में जो भी स्नैक्स पड़े होते हैं वो खा लेते हैं। इसलिए मैं तो अपने क्लाइंट्स को ये लो कैलोरी लाइट येट फुलफिलिंग स्नैक रेसिपी ज़रूर बताती हूँ। इसे एक बार बना के स्टोर भी कर सकते हैं और जब भी भूख लगे तो खा लो। ये स्नैक रेसिपी टेस्टी तो है ही पर साथ ही आयरन रिच भी है और इसमें हेल्दी फैट्स भी हैं और इसकी एक सर्विंग में सिर्फ 125 कैलोरीज है। डिटेल्ड रेसिपी कैप्शन में है। सेव दिस वीडियो एंड लाइक एंड फॉलो फॉर मोर।